नमस्कार दोस्तों, मैं देवेंद्र स्वागत करता हूं आप सभी का डीएसपी कोचिंग सेंटर में। देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे डीएसयू जूनियर असिस्टेंट के स्किल टेस्ट के बारे में कि आपका जो स्किल टेस्ट होगा किस प्रकार से होगा, हमें कितनी जो टोटल की स्ट्रोक्स हैं यानी कि की डिप्रेशन है उन्हें प्रेस करना है, और इसके लिए हमें हार्ड कॉपी मिलेगी या फिर स्क्रीन पर होगी, और क्या क्या इसमें अलाउ है, यानी कि संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। इसलिए आप वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, नोटिस में साफ साफ लिखा हुआ है जो आपकी टाइपिंग होगी कंप्यूटर पर, और इंग्लिश की जो आपकी टाइपिंग होगी, इंग्लिश की आपकी टाइपिंग 35 वर्ड पर मिनट आपको इंग्लिश में चाहिए, और हिंदी में आपको 30 वर्ड पर मिनट जो आपकी टाइपिंग है कीबोर्ड पर होगी। ठीक है। और यहाँ पर देखिएगा 10,500 की डिप्रेशन पर आवर, यानी 1 घंटे में 10,500 की डिप्रेशन आपको करना है, और हिंदी में आपको 9,000 करना है 1 घंटे में। लेकिन आपकी जो टाइपिंग होगी वो होगी ओनली 15 मिनट्स की। ठीक है। यहाँ पर आपको 15 मिनट में 2,625 की प्रेस करनी पड़ेगी। देखिएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपकी टाइपिंग होगी वो इंग्लिश की आपकी 35 वर्ड पर मिनट, और 10,500 आपसे की डिप्रेशन मांगे जाएंगे, और हिंदी में आपकी 30 वर्ड पर मिनट और 9,000 पर आवर के हिसाब से आपके की डिप्रेशन मांगे जाएंगे। और आपकी जो टाइपिंग होगी स्क्रीन पर होगी, यानी स्क्रीन पर आपको पैराग्राफ दिखेगा, आपको उसी को टाइप करना है कंप्यूटर पर। ठीक है। और टाइपिंग का जो समय रहेगा वो अप्रोक्सीमेट 15 मिनट्स रहेगा, क्योंकि सीनियर असिस्टेंट का 15 मिनट समय था। और देखिएगा, जब आपका टाइपिंग होगा तो टाइपिंग से 1 हफ्ते पहले, यानी कि 15 दिन पहले, 2 हफ्ते पहले यानी 15 दिन पहले आपके पास टाइपिंग से रिलेटेड एक नोटिस आएगा। चलिए वो नोटिस हम आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं, ये आया था सीनियर असिस्टेंट के लिए टाइपिंग के लिए नोटिस। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टैंडर्ड फॉर्मूला फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट। तो यहाँ पर देखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इनके जिनको ध्यान रखना है। टोटल की प्रेस, टोटल की स्ट्रोक्स, यानी कि की स्ट्रोक्स का मतलब होता है की डिप्रेशन, और की प्रेस की डिप्रेशन बाय यूजर मॉडिफायर कीज एंड बैक स्पेस। जो मॉडिफायर कीज हैं जैसे आपकी शिफ्ट, कंट्रोल, अल्ट, ऑल फंक्शंस की ईटीसी, डिलीट एरो की ईटीसी आर नॉट काउंट अंडर टोटल की प्रेस। ये आपके टोटल की प्रेस में काउंट नहीं होगी, यानी की डिप्रेशन में इनको काउंट नहीं किया जाएगा। और इसके बाद देखिएगा एरर्स, एनी वर्ड दैट इज मिसमैच विद गिवन वर्ड, यानी कि जो आपको कंप्यूटर पर जो वर्ड दिया गया है और आपने उसको टाइप किया है, यदि आपका वो मैच नहीं करता है कंप्यूटर से, यानी मिसमैच करता है, तो आपका एक एरर माना जाएगा। ठीक है। और इस स्किपिंग का वर्ड इज ऑल्सो कंसिडर एज एरर, यदि आप वर्ड को स्किप करते हैं तो आपका एरर होगा। और रॉन्ग कैपिटलाइजेशन इज ऑल्सो कंसिडर एज एरर, मर्ज ऑफ 2 वर्ड्स विल ऑल्सो कंसिडर एज एरर, यदि आप 2 लेटर्स को मर्ज कर देते हैं, जोड़ देते हैं, तो वो भी आपका एरर माना जाएगा। ठीक है। और इस प्रकार का कुछ आपका नोटिस रहेगा, और जब आपका इसका एडमिट कार्ड आएगा उसमें आपकी टाइपिंग की टाइमिंग लिखी रहेगी, यानी कि 15 मिनट्स लिखी रहेंगे या फिर 10 मिनट्स, आपकी 15 या 10 मिनट की आपकी टाइपिंग होगी। और यदि आपको की डिप्रेशन में, यानी कि की डिप्रेशन क्या होती है, इन सभी में यदि आपको प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, इस पर एक हम सेपरेट वीडियो बना देंगे। चलिए, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें, और यदि हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी वीडियोज़ को नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।